नमस्कार मेरे आदरणीय किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल पे किसान भाइयों। न्यू होलैंड 4x4 6510। ये देखिए किसान भाइयों, लैम्किन का सब सोइलर लग रहा है इस पर, जो काफ़ी गहराई तक जाएगा। ये देखिए जो मिट्टी को अंदर से निकाल के लाता है किसान भाइयों। ये देखिए फुल तार दिया नीचे, क्या बेहतरीन चीज़ है। देखिए किसान भाइयों, लैम्किन की क्या परफॉर्मेंस है, वाह। ये देखिए मिट्टी के अंदर पूरा जा रहा है।